नमस्कार, मैं रवीश कुमार। मैं न्यूयॉर्क में हूं और आपको पता चल ही गया होगा कि मैं विनय शुक्ला की फ़िल्म व्हाइल वी वॉच की स्क्रीनिंग के सिलसिले में यहाँ हूं। लेकिन अपनी आदत से कैसे बाज आ सकता हूं, तो मैं पहुंच गया हूं किताब की दुकानों पर। और ये बहुत ही ख़ास दुकान है। इस दुकान के बारे में जल्दी ही आप एक लंबी रिपोर्ट देखने जा रहे हैं और पढ़ने के लिए आपका पूरा नज़रिया बदल जाता है। वन लाइन अ डे, एक एक पंक्ति ही एक दिन में पढ़ लीजिए, पढ़ने की शुरुआत हो जाती है। लेकिन यहाँ आकर अमेरिका की छवि बदल जाती है कि ये अमेरिका तो बहुत पढ़ता है, इतनी सारी किताबें बिकती हैं, मगर ये जगह कौन सी है, हम आपको लंबी रिपोर्ट में दिखाएंगे। रवीश कुमार ऑफिशियल देखते रहिएगा और ज्वाइन भी कीजिएगा।